हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू मेडिको गाइड। सो फ्रेंड्स, अब हम देखते हैं ट्रायंगल ऑफ ऑस्कल्टेशन। ये एक शॉर्ट नोट है जो हमारी यूनिवर्सिटी एग्जाम होती है उसमें आता है। तो ये जो ट्रायंगल ऑफ ऑस्कल्टेशन है, इज अ स्मॉल मस्कुलर गैप होता है हमारे बैक में, जहाँ पे हमारे जो ब्रीथिंग साउंड है वो हमें बहुत बेस्ट और क्लियरली हमें सुनने को मिलते हैं। तो इसकी बाउंड्रीज पहले हम देखते हैं। उसके जो मीडियल है उसमें होता है लेटरल बॉर्डर ऑफ द ट्रेपेजियस मसल्स। उसका जो लेटरल है उसमें होता है मीडियल बॉर्डर ऑफ द स्कैपुला। एंड जो उसका इंफीरियर है उसमें होता है अपर बॉर्डर ऑफ द लेटिसमस डॉर्सी। यहाँ पे मैंने एक शॉर्ट डायग्राम बनाया है। इसको अच्छे से अच्छा डायग्राम में मैं बाद में बताती हूँ। पहले यहाँ देख सकते हैं। यहाँ पे ये जो ट्रेपेजियस मसल्स है उसकी जो लोअर बॉर्डर है वो, फिर अपर बॉर्डर ऑफ लेटिसमस डॉर्सी, मतलब कि ये रहा लेटिसमस डॉर्सी उसकी अपर बॉर्डर, और ये रहा स्कैपुला, स्कैपुला की मीडियल बॉर्डर। ये तीनों मिला के यहाँ पे ट्रायंगल ऑफ ऑस्कल्टेशन बनाते हैं। यहाँ पे हमारे जो ब्रीथिंग साउंड है वो हमें क्लियरली सुनने को मिलते हैं। इसका फ्लोर देखते हैं। जो 6 और 7 रिब होती है वो आता है। फिर जो 6 इंटरकोस्टल स्पेस होता है इन दोनों के बीच में वो आता है। इसको हम अच्छे से डायग्राम के थ्रू देखते हैं। सकते कि जो ट्रेपेजियस मसल्स है उसकी लोअर बॉर्डर आ रही है, फिर ये जो लेटिसमस डॉर्सी है उसकी अपर बॉर्डर आ रही है, और ये जो स्कैपुला है ये उसकी एक्रोमियम प्रोसेस उसकी जस्ट मिडल बॉर्डर आ रही है। ये तीनों मिला के यहाँ पे ट्रायंगल बन रहा है जिसको हम बोलेंगे ट्रायंगल ऑफ ऑस्कल्टेशन। और इसका फ्लोर कौन बनाएगा, तो यहाँ पे हम देख सकते हैं C7, फिर ये T1, T2, T3, T4, T5, T6। तो T6 से जो T7 है वो दोनों इसका फ्लोर बनाएंगे। अब हम देखते हैं दिस इज ओनली पार्ट ऑफ बैक विच इज नॉट कवर्ड बाय बिग मसल्स। मतलब कि हमारा जो बैक है उसमें ओनली एक ऐसा ही पार्ट यही है जो बिग मसल से उसके कवर नहीं होता है। क्योंकि क्या होता है कि हमारी जो बॉडी है वो सारी कहीं ना कहीं पे तो मसल से कवर है ही। तो ये ओनली ऐसा ट्रायंगल है जो कवर नहीं है। अब हम इसका देखते हैं क्लिनिकली इंपॉर्टेंट है। रेस्पिरेटरी साउंड ऑफ द लोअर लोब्स ऑफ द लंग आर बेस्ट हियर्ड विद द स्टेथोस्कोप। ऑब्वियस है, इसको बोला ही है ट्रायंगल ऑफ ऑस्कल्टेशन। तो यहाँ पे जो हमारे रेस्पिरेटरी साउंड होता है, जो हमारे लंग्स का लोअर लोब है, वहां पे ये बहुत अच्छे से हमें स्टेथोस्कोप के थ्रू यहाँ पे हम सुनने को मिलेगी। तो ये क्लिनिकल इंपॉर्टेंस है। अब यहाँ पे एक अप्लाइड एस्पेक्ट है। जो लेफ्ट साइड है वहां पे डीप टू द ट्रायंगल लाइज द कार्डियक ओरिफाइस ऑफ द स्टमक। तो यहाँ पे जो हमारा लेफ्ट साइड था, ये जो ट्रायंगल ऑफ ऑस्कल्टेशन है, वहां पे जो ट्रायंगल के बीच में ये कार्डियक ओरिफाइस स्टमक है वो लाइज करता है। तो बिफोर एक्सरे डॉक्टर यूज द ऑस्कल्टेट शैलो लिक्विड एयर टू डिटेक्ट इसोफेजियल ट्यूमर। अगर पेशेंट को इसोफेजियल ट्यूमर है तो अगर वो डिटेक्ट करना है तो ऑब्वियस है हम यहाँ से कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे इतने सारे मसल्स भी कवर नहीं है, और यहाँ पे जो कार्डियक ओरिफाइस स्टमक का वो भी लाइज करता है। तो यहाँ पे जब भी डॉक्टर है जो इसोफेजियल ट्यूमर को डिटेक्ट करते हैं उसके पहले वो क्या करता है, ऑस्कल्टेट शैलो लिक्विड वहां पे वो डालते हैं ताकि इजीली हमें इसोफेजियल ट्यूमर है वो डिटेक्ट हो जाए। थैंक यू फ्रेंड्स।